नमस्कार। इस वीडियो में हम खांसी, पुरानी खांसी, काली खांसी, बलगम वाली खांसी की कुछ होम्योपैथिक दवा की चर्चा करेंगे, जिससे से पुरानी खांसी बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगा। तो आइए समझते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरा हर वीडियो आप तक पहुंच सके। होम्योपैथी में खांसी की लक्षणानुसार अनेक दवाइयां दी गई हैं, जिसके महासमुंदर में अक्सर चिकित्सक खो से जाते हैं। पर मैं यहाँ उन सब दवाओं का वर्णन ना कर केवल उन दवाओं का उल्लेख करूंगा जो अक्सर बहुत ही उपयोगी साबित होती है। खांसी के प्रारंभ होते ही हमें पहली दवा एकोनाइट 200 पोटेंसी में दे देनी चाहिए। रोग के शुरू में ही यह दवा दे देने से कई बार इसी दवा से रोगी पूर्ण रूप से ठीक हो जाता है, लेकिन जब एकोनाइट के लिए आवश्यक प्रथमावस्था समाप्त हो जाए तब हमें दूसरी दवाओं पर ध्यान देना होता है। अगर तुरंत खांसी आई है तो आप एकोनाइट 200 पोटेंसी दे देने से वह रोग वहीं रुक जाता है, पूर्ण रूप से समाप्त हो जाता है। परंतु अगर एक दिन डिले हो गया तब हमें दूसरी दवाओं का चयन करना पड़ता है। डॉक्टर बोनिंगहासन का खांसी के मामले में तरीका यह रहा कि पहले दिन वे रोगी को एकोनाइट 200 पोटेंसी दे देते थे, दूसरे दिन स्पॉन्जिया 200 पोटेंसी तथा तीसरे दिन हीपर सल्फर 200 पोटेंसी, चौथे दिन फिर स्पॉन्जिया 200 तथा पांचवें दिन हीपर सल्फर 200 पोटेंसी दे दिया करते थे। इससे रोगी को बहुत जल्दी आराम मिल जाता था और रोग पूर्ण रूप से ठीक हो जाता था। तो आप भी ऐसा कर सकते हैं कि जैसे खांसी शुरुआत हुआ या फिर एक दिन डिले भी हो गया है, आप उसे एकोनाइट 200 पोटेंसी दे दें। दूसरे दिन सेम स्पॉन्जिया 200 पोटेंसी की 2 बूंद जीभ पर टपका दें। तीसरे दिन हीपर सल्फर 200 पोटेंसी की 2 बूंद टपका दें। चौथे दिन फिर से स्पॉन्जिया 200 पोटेंसी की 2 बूंद जीभ पर टपका दें तथा पांचवें दिन हीपर सल्फर 200 पोटेंसी की 2 बूंद टपका दें। रोग इन 5 दिनों में पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। अगर पुराना से पुराना खांसी है तब भी ठीक हो जाएगा। यदि इस तरह सफलता ना मिले और रोगी को बार बार सर्दी जुकाम लग जाने की शिकायत भी हो, कई रोगी ऐसा होते हैं जिन्हें बार बार सर्दी जुकाम लग जाता है, तो ऐसे में उन रोगियों को ट्यूबरकुलिनियम 200 पोटेंसी की एक मात्रा दे देनी चाहिए। इससे बार बार सर्दी लगने की जो उनका प्रकृति हो गई है वो बिल्कुल कम हो जाएगी। यदि खांसते खांसते रोगी को उल्टी लगने लगे, उसका दम सा घुटने लगे, तो फिर आप इपिकॉक निम्न शक्ति या उच्च शक्ति में भी दे सकते हैं, अर्थात 30 पोटेंसी या 200 पोटेंसी दे देने से उसका उल्टी आना, दम घुटना इत्यादि बिल्कुल ठीक हो जाता है। रात को सूखी खांसी, दिन में पतला बलगम निकलना, बलगम का स्वाद मीठा होना और पानी के बर्तन में थूकने पर बलगम का डूब जाना, छाती में घरघराहट होना, अगर ऐसा लक्षण मिले तो आप कैलकेरिया कार्ब 6 पोटेंसी का उपयोग करें। इस दवा की 2 बूंद दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम में देने से अगर ऐसा लक्षण है कि आपको सूखी खांसी हो रात में, दिन में पतला बलगम थोड़ा निकले, अब बलगम का स्वाद मीठा हो, थूकने पर पानी के बर्तन वो डूब जाए, तो कैलकेरिया कार्ब 6 पोटेंसी में दे देने से रोग पूरी तरह से ठीक हो जाता है। खुली हवा में खांसी कम हो जाए, गर्म कमरे में बढ़ जाए, बलगम पीला हो, खांसते खांसते पेशाब निकल जाए, तो ऐसे में पल्सेटिला 30 पोटेंसी का उपयोग करने से ऐसा समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाता है। गले में जख्म, कष्ट के साथ बलगम निकलना, छाती को दबाने से खांसी आ जाना, तो ऐसे में लेकेसिस 30 पोटेंसी दीजिए, आपको अवश्य लाभ मिलेगा। छाती में बलगम की घरघराहट परंतु बहुत खांसने पर भी बलगम का ना निकल पाना, छाती में कमजोरी के कारण बलगम निकालने की शक्ति बिल्कुल ना रहे, तो ऐसे में एंटीम टाट 30 पोटेंसी का उपयोग करने से ऐसी समस्या बलगम में घरघराहट और छाती बिल्कुल ऐसा लगे उसमें जान नहीं है, पूरी तरह से ठीक होकर खांसी भी पूर्ण रूप से ठीक हो जाती है। एंटीम टाट 30 पोटेंसी बिल्कुल रामबाण दवा की तरह काम करता है अगर छाती में बलगम की घरघराहट जैसी हो तो। अगर पेट की गड़बड़ी के कारण खांसी और नसेबाजों की खांसी है, तब आप उन्हें नक्सवोमिका 30 पोटेंसी की 2 बूंद सुबह और शाम 2 समय जीभ पर दिया करें। लेटते ही खांसी चालू हो जाए पर उठने पर वह बिल्कुल ठीक हो जाए, तो ऐसे में हायोसाइमस मेडिसिन 30 पोटेंसी में देने से लाभ मिलता है। सर्दी लग जाने के कारण सूखी खांसी, एक घूंट पानी पीते ही कुछ समय के लिए खांसी घट जाना, गला बैठ जाना,
खांसी के साथ पेशाब की बूंदें टपक जाना, ऐसे में कॉस्टिकम 30 पोटेंसी का उपयोग करने से अत्यंत लाभ मिलता है। इस प्रकार की खांसी ठीक हो जाती है। सोते ही खांसी चालू हो जाए तो ब्रोनिया और पल्सेटला को पर्याय क्रम से दे देना चाहिए। अगर खांसी ऐसा हो कि आप सोते हैं और आपको खांसी हो जाती है तो ऐसे में आप ब्रोनिया 30 पोटेंसी की 2 बूंद दे दें, फिर आधे घंटे बाद पल्सेटला 30 पोटेंसी की 2 बूंद दे दें, फिर आधे घंटे बाद ब्रोनिया की 2 बूंद दे दें। ऐसे ही 3-4 बार पर्याय क्रम से दोनों दवा चलाने से ऐसी समस्या बिल्कुल ठीक हो जाती है। एक महान होम्योपैथ थे डॉक्टर नैश। उनके अनुसार पहले सूखी खांसी हो, फिर छाती में बलगम जमा हो जाए, कष्टकर हो जाए, दम फूलने लगे तो सिनेगा मदर टिंचर की 5-6 बूंद आधे कप पानी में डालकर देनी चाहिए। और यह जो सिनेगा मदर टिंचर है यह वृद्ध पुरुषों की खांसी की बहुत अच्छी मेडिसिन है। अगर ओल्ड पीपल हैं, उनकी खांसी की समस्या रहती है तो एक बार सिनेगा मदर टिंचर का उपयोग अवश्य करें, बिल्कुल बहुत अधिक लाभ प्राप्त होता है। काली खांसी की कुछ मुख्य दवा बताऊंगा। काली खांसी की मुख्य दवा है मीफाइटिस 1x में दे सकते हैं, और परटूसिन 30 पोटेंसी भी बहुत अधिक उपयोगी है काली खांसी में। कुकुर खांसी, कुकुर खांसी में पहले एकोनाइट 200 देकर फिर कार्बोलिक एसिड 6 पोटेंसी दें और बीच बीच में कॉस्टिकम 200 पोटेंसी देते रहें। वैसे तो कुकुर खांसी के लिए परटूसिन 200 पोटेंसी भी बहुत अच्छी दवा है, इसका इस्तेमाल भी किया जा सकता है। सबसे पहले आपको करना है, कुकुर खांसी में एकोनाइट 200 पोटेंसी देना चाहिए, फिर कुछ देर बाद कार्बोलिक एसिड 6 CH में दें और बीच बीच में कॉस्टिकम 200 पोटेंसी का उपयोग करें। कुकुर खांसी में बहुत ज़्यादा अधिक लाभ प्राप्त होता है। दमे के तीव्र दौरे, दमे के तीव्र दौरे के साथ आपको अगर ऐसा हो कि दमा का तीव्र दौरा पड़ रहा है तो आप ब्लाटा मदर टिंचर 1x में या 3x में दीजिए। इससे दमे का खिंचाव बिल्कुल घट जाता है। कुछ शांति मिल जाए तब इस दवा की 30 पोटेंसी या 200 पोटेंसी सप्ताह में 1-2 बार दे देने से इस रोग का बिल्कुल समाप्ति हो जाता है और यह रोग दमा वापस से नहीं हो पाता है। यहाँ पे लक्षण के अनुसार मैंने काफ़ी सारी होम्योपैथिक मेडिसिन बताई है। अगर आपको लक्षण वैसा कुछ खास नज़र नहीं आए और खांसी उठे तो मैंने जैसा बताया था कि एकोनाइट 200 पोटेंसी, दूसरे दिन स्पॉन्जिया 200, तीसरे दिन हीपर सल्फर 200 पोटेंसी, चौथे दिन फिर स्पॉन्जिया 200 पोटेंसी और फिर 5वें दिन हीपर सल्फर 200 पोटेंसी दे देने से पुरानी खांसी जो है ठीक हो जाती है। बाकी अगर लक्षण आपको मिलता है तो आप उस दवा का भी उपयोग बिल्कुल कर सकते हैं, रोग बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगा और इस दवा का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आप निसंकोच दवा का प्रयोग कर सकते हैं। आशा है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर समझने में परेशानी आ रही हो या आप ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं या आप अपने एड्रेस पे दवा मंगवाना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप नंबर 9006242658 पर भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। दवा आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पर मिल जाएगा। 2 दवा लेने के बीच हमेशा 15 मिनट का गैप दें। खाना खाने के आधे घंटे पहले या आधे घंटे बाद ही दवा लें। कच्चा प्याज और खट्टी चीज़ों का सेवन ना करें। WSI, रेक्वेग, SBL, एडिल किसी भी कंपनी की दवा आप ले सकते हैं, सभी अच्छी है। धन्यवाद।